क्या कर रहे व्रत? भाई मुझे लगी है खांसी, सर्दी का टाइम है तो मैं आपको बताना चाहूंगा, आपको भी अगर खांसी लगी है आपने लेना पहले थोड़ा सा शहद और थोड़ा सा लेना अदरक को ऐसे करना, हल्का सा कद्दूकस करने के बाद थोड़ा सा अदरक कद्दूकस हो गया, उसके बाद थोड़ा सा लेना आपने शहद और इसको कर देना मिक्स, और मिक्स करने के बाद इसको कर लेना है पी चम्मच। तो ये हो गया, तो इससे आपकी खांसी एक दिन में ठीक हो जाएगी। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक और फॉलो करके जाना। कीप वॉचिंग हंग्री सिद्धू। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर।